बाघ दहाड़ते हुए। गड़गड़ाहट। मैं जंगल का बाघ हूँ। आज मैं घोषणा करता हूँ, मैं राजा बनूंगा। मेरा प्रतीक बांस। बांस का मतलब है ताकत, बांस का मतलब है अनुशासन। अगर मैं राजा हूँ तो बांस सुबह जंगलवासियों जागो बजाएगा, दोपहर को बांस घास खाओ या बांस बजाएगा, रात को बांस चैन से सो जाओ बजाएगा। और हाँ, जो वोट नहीं देगा, मैं बांस पर बंदरों के लिए मुफ्त झूला झूला दूंगा। मेरा वादा बांस होगा, हंसी होगी, लेकिन थोड़ा डर भी होगा। क्योंकि अगर मैं राजा हूं तो हर जानवर के लिए बांस की कुर्सियां, बांस के घर, बांस के शौचालय होंगे। बांस के बिना कुछ नहीं चलेगा। मेरे राज्य में अगर कोई सोएगा तो बांस उसके शरीर पर गिरकर उसे जगा देगा। उठो, वोट दो। बाघ राजा का मतलब है बांस का राज्य, बांस पर सवार होकर हंसना अनिवार्य है, शौचालय जाना अनिवार्य है। सभी जानवर अरे, बाघ तो बांस के पीछे पागल हो गया है। गधा गला साफ करते हुए। सुनो वनवासियों, मैं गधा होते हुए भी तुम सबसे कम बुद्धिमान नहीं हूं। मेरा ब्रांड घास है। जहां भी बाघ अपने बांस से खेलता है, मुझे घास बहुत पसंद है। उसके राज्य में बांस खेलेंगे, मेरे राज्य में पक्षी गाएंगे, और घास की खुशबू हवा में फैलेगी। मैं वादा करता हूँ, हर जानवर के लिए घास के बिस्तर, घास के तकिए, और यहाँ तक कि घास की आइसक्रीम भी होगी। कोई भी भूखा नहीं रहेगा, क्योंकि मेरे राज्य में एक घास बैंक होगा, जहाँ हर कोई चाहे तो घास जमा कर सकता है और भूख लगने पर उसे उठा सकता है। और हाँ, अगर तुम वोट दोगे तो मुफ्त घास। अगर तुम वोट नहीं दोगे तो बाघ का बांस इसका हल निकाल देगा। सभी जानवर हंसते और रोते हैं। गधे भाई, मैं तुम्हारे घास के राज्य में रहना चाहता हूँ। लोमड़ी मुस्कुराते हुए। मतदाताओं भाइयों और बहनों, अगर टाइगर भाई पास हो गए तो बांस का विकास होगा। बांस की सड़कें बनेंगी, बांस के स्कूल बनेंगे, बांस के वाईफाई टावर बनेंगे। टाइगर राजा का मतलब है बांस से शिक्षित राष्ट्र, बांस से ऊर्जावान अर्थव्यवस्था। जो वोट नहीं देगा, उसके घर के सामने बांस खड़ा होगा, जिस पर लिखा होगा मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं। और जो वोट देगा, बांस पर छूट, एक बांस के बदले 3 मुस्कान। क्या आपने ऐसा विकास कहीं देखा है? टाइगर के राज्य में बांस के डॉक्टर, बांस की पुलिस, बांस के पेड़, बांस की घड़ियां, सब कुछ बांस का होगा, सब कुछ बजेगा। सभी जानवर, लोमड़ी भाई, आपने अपने भाषण में ऐसा बांस दिया है कि हंसना भी डरावना लगता है। बकरा गले में माइक्रोफोन डाले हुए। जानवरों, अगर गधा निकल गया तो जंगल का इतिहास बदल जाएगा। अब तक हम बांस से लड़ते रहे हैं, अब घास खाएंगे। रोज घास उत्सव, घास खाने की प्रतियोगिता, और रात में घास गीत होगा। हमारे राज्य में कोई नहीं पिटेगा, बस पेट भर खाएगा। बांस बाघ के राज्य में खेलेगा, हंसी हमारे राज्य में खेलेगी। घास खाने से पाचन क्रिया अच्छी होती है, नींद अच्छी आती है, और प्यार भी खूब जमा होता है। बांस बाघ डराता है, गधा घास से प्यार देता है। तो मैं कहता हूँ, घास को वोट दो, जोर से हंसो। सभी जानवर वे। बकरी भाई, मुझे तुम्हारी बातों में घास की गंध आ रही है। बाघ आंखें चौड़ी करके। ये गधा, बकरी, क्या तुम्हें लगता है कि बांस को बेवकूफ बनाना आसान है? अगर मैं राजा होता तो सबसे पहले मैं बांस की एक सेना बनाता। बांस की पुलिस होती, जो हंसने पर तुम्हें टिकट देती, ज्यादा हंसने पर 5 बांस का जुर्माना। मेरे राज्य में बांस का टीवी होता, वह दिखाता
आज बाघ राजा ने 3 लोगों को बांस पर बिठाया और उनका इंटरव्यू लिया। हाँ हाँ हाँ, ऐसे राज्य में कौन नहीं हंसेगा। हंसोगे तो बांस, न हंसोगे तो बांस। यही बाघ व्यवस्था होगी। सभी जानवर मुझे बचा लो। इस बाघ राज्य में मैं पेट फटने पर भी नहीं हंस सकता। गधा आत्मविश्वास से। बाघ भाई बांस से राजनीति करता है, मैं घास के सपने देखता हूं। मेरे राज्य में बांस नहीं, बांसुरी बजेगी। बाघ डरावना होगा, मैं गाऊंगा। बाघ राज्य में बांस खाकर रोता है, मेरे राज्य में घास खाकर खुशी से जम्हाई लेता है। मेरा वादा, मैं जंगल में एक घास का अस्पताल खोलूंगा, जहां बांस से घायल जानवर आकर घास की क्यारियों पर आराम करेंगे। और हाँ, अगर मेरे राज्य में कोई घास पर हंसेगा तो उसे इनाम दिया जाएगा, साल की सबसे हंसने वाली घास। सभी जानवर हंस पड़े। मैं गधों के राज्य में जाना चाहता हूँ, मैं हंसते हुए बाथरूम जाना चाहता हूँ। लोमड़ी नाटकीय अंदाज में। देखो, गधा घास के सपने देख रहा है, लेकिन हकीकत यह है, अगर घास पर बैठकर वोट दोगे तो तुम्हारी पीठ भीग जाएगी, अगर बांस पर बैठकर वोट दोगे तो गर्व होगा। बाघ राजा का मतलब है जंगल की सुरक्षा। बांस हो तो चोर पकड़ना आसान है, 1 दस्तक 2 दस्तक चोर चुप। अगर बाघ राजा हो तो रात में बांस के दिए जलेंगे, बांस की धुन बजेगी, बांस में विकास, बांस में जीवन। बांस को वोट दो, जंगल बचाओ। सभी जानवर, लोमड़ी भाई, लगता है तुमने बांस में पीएचडी कर ली है। बकरी भावुक होकर। बांस नहीं, हंसी से जगमगाती है। अगर गधा राजा होगा तो बांस की जगह पेड़ उगेंगे, घास फैलेगी और हवा में खुशबू होगी। बाघ के राज में जानवर डरते हैं, गधे के राज में सब हंसते हैं। हम बांस को पीटेंगे नहीं, उस पर घास लगाएंगे, शांति का संदेश सभी जानवरों तक पहुंचेगा। बाघ बांस में सभ्यता कहता है, मैं घास में मानवता कहता हूं। सभी जानवर, बकरी भाई, तुम वक्ता नहीं, घास के कवि हो। बाघ दहाड़ते हुए। इस जंगल में बांस के अलावा कुछ नहीं चलेगा। जो गधा मुझे हराना चाहेगा, मैं उसे बांस पर एक पोस्टर के साथ लटका दूंगा, यह गधे की राजनीति है। अगर मैं राजा हुआ तो बांस राष्ट्रीय फूल होगा, बांस राष्ट्रीय गीत होगा, बांस राष्ट्रीय स्नान होगा। सभी जानवर बच जाओ। इस राज में हंसी के लिए भी बांस की जरूरत होती है। गधा धीमी आवाज में। अगर मैं राजा होता तो हंसी ही संविधान होती। बाघ का बांस रोने के लिए है, मेरी घास कविता के लिए है। मेरे राज्य में हर कोई जी भरकर हंसता और खाता। राजनीति नहीं, बल्कि हंसी का सिद्धांत। जंगल का हर पेड़ कहेगा, घास में शांति, बांस में मुसीबत। मैं वादा करता हूं, जो वोट देंगे उनके लिए सदाबहार घास होगी। सभी जानवर, घास में वोट दो, हंसी में जीवन। सब एक साथ। बांस गया, घास आ गई, हंसी के राज्य में शांति। वनवासी बाघ और गधे दोनों को हंसी का राजा घोषित करते हैं। बांस बजाता है, गधा घास पर नाचता है और सभी जानवर हंसते हुए बाथरूम की ओर भागते हैं।